बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 28 नवंबर जमेरात, मज़ीद 7 दिन। मौसम कैसा रहेगा जी? बारिशें कहाँ होने वाली हैं? मग़रिबी सिस्टम कहाँ असरअंदाज होगा जी? ये सारी तफसील आपके सामने रखता हूँ। चैनल के साथ ताउन जारी रखें जी, सब्सक्राइब और लाइक करें ताकि बारिश की जो अपडेट है वो आपको मिलती रहे। आज से ईरान से आने वाला बारिशी सिस्टम पाकिस्तान में दाखिल होगा, जो कि इंतहाई कमज़ोर है, मगर ये भी पहाड़ों पर ही बरसेगा और इसका मरकज़ होगा शुमाल साइड। बारिश और बर्फ़बारी जिससे दिसंबर की आमद और ठंड में मज़ीद जो है वो बढ़ने की तवक्को है। शुमाली बलोचिस्तान, ज़ोब, ज़ियारत कल्ला, स्वात कलाम, मस्तूर, नारान का खान, हंजा, कश्मीर की वादियों में हल्की बारिश, बूंदाबांदी और फिर बारिश के साथ बर्फ़बारी मुतवक्किल है, जिससे इन इलाकों में ठंड में मज़ीद इजाफा होगा। तमाम मैदानी और बरानी इलाकों में फ़िलहाल आने वाले मज़ीद 7 दिन तक तो बारिश दिखाई दे नहीं रही है। अलबत्ता अगले 7 दिनों में मौसम खुशगवार रहने के साथ साथ स्मॉग और धुंध में इजाफा होगा और कहीं कहीं बूंदाबांदी हो सकती है, लेकिन खातिर ख्वाह बारिश बिल्कुल नहीं है जी। और मौसम ठंडा और खुश्की रहेगा। फिल वक्त इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।